ये पक्षी समुद्र में लगे एक पेड़ में तार के अंदर फंस जाता है। जब कुछ लोग इस पक्षी को फंसा हुआ देखते हैं तो वो इस तार को काटते हैं और उसके बाद इसके मुंह में ये तार इतनी बुरी तरीके से फंसा होता है कि वह इसको अपनी बोट पर लेकर आते हैं और अच्छी तरीके से इस तार को काटते हैं और उसके बाद इसकी चोंच में लगी नुकीली चीज को भी निकालते हैं, जिसके बाद ये पक्षी के चोंच को भी साफ कर देते हैं और उसके बाद ये पक्षी भी कुछ देर यहाँ पर खड़ा होता है जैसे कि इस इंसान को थैंक यू बोल रहा हो और उसके बाद ये पक्षी चला जाता है। दोस्तों, इनकी इंसानियत के लिए एक लाइक तो बनता ही है।